एक कुत्ता और उसका मालिक एक दूसरे से बेहद प्यार करते थे। मालिक को नौकरी के सिलसिले में दूसरे शहर जाना पड़ा। कुत्ता उदास हो गया। मालिक हर रोज फोन कर कुत्ते से बात करता। कुत्ता भौंक कर जवाब देता। एक दिन मालिक वापस आया। कुत्ता खुशी से भौंकते हुए उसके पैरों में गिर गया। मालिक ने उसे गले लगाया और कहा, तुम मेरे परिवार का हिस्सा हो। कुत्ते ने वफादारी और प्यार दिखाया। मालिक ने भी उसके लिए सब कुछ किया। उनका प्यार और मजबूत हो गया।